हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा 2021 का स्पीकर टेस्ट करने जा रहे हैं, यानी कि साउंड टेस्ट करेंगे आज हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हमने अपने मोबाइल फ़ोन को इस स्मार्ट प्ले टच स्क्रीन के साथ कनेक्ट कर चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा म्यूजिक का ऑप्शन आ चुका है। तो इस पे हम आपको कुछ म्यूजिक बजा करके भी बताएंगे और इस अपने बेस को इंक्रीज करके डिक्रीज करके भी आपको बताएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने इतना म्यूजिक पे सेट किया है। तो इसको हम इंक्रीज डिक्रीज अभी हम 15 पे देख रहे हैं। तो और अगर इसको इंक्रीज किया जाए तो आप देख सकते हैं 20 पे। हमने सारे स्पीकर्स में इक्वल म्यूजिक को डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। देखिए, देख सकते हैं आप लोग, हमने 20 से 25 कर दिए हैं इसमें। देखिए कैसा आपको म्यूजिक क्वालिटी। हमने कार के और विंडोज को ऑफ करके रखे हुए हैं। कार के और विंडोज को ऑफ करने के बाद हम लोग को इस प्रकार का म्यूजिक मिल रहा है। आप लोग देख सकते हैं। बेस क्वालिटी आपको कैसी है अलग ही कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखिए आप पूरा म्यूजिक सुनिए। तो लगभग ये मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा में लगभग अच्छे क्वालिटी यानी ठीक ठाक क्वालिटी का आपको स्पीकर मिल जाता है। इसमें 4 स्पीकर और 2 ट्यूटर मिलते हैं और इसमें 8 इंच का टच स्क्रीन के साथ ही आता है। तो आप म्यूजिक का एंजॉय कीजिए। इसमें किस क्वालिटी का आपको म्यूजिक सिस्टम मिल रहा है आप देख सकते हैं। लगभग अच्छे क्वालिटी का इसमें म्यूजिक सिस्टम मिलता है। अपने हाई बेस के साथ भी सुना है, दूसरे म्यूजिक के साथ आप भी सुनिए। आपको ये नॉर्मल म्यूजिक में भी आपको इस प्रकार का देख सकते हैं आपको कैसा म्यूजिक क्वालिटी मिल रहा है। आपको थोड़ा स्पीकर के क्लोज में ले जाकर अगर सुनाने की कोशिश किया जाए तो आपको देख सकते हैं इस म्यूजिक को आपका हाई साउंड में भी हम सुनाने की जरूर कोशिश करेंगे। कुछ इस प्रकार का आपको म्यूजिक इसमें ऑफर किया जा रहा है। तो एंजॉय कीजिए इसको। और हाई म्यूजिक हाई। यहाँ पे फ्रंट्स में आपको 2 ट्यूटर भी दिए गए हुए हैं, इसलिए म्यूजिक क्वालिटी और अच्छी हो रही है। तो चलिए आप किसी और नेक्स्ट वीडियो में आप सभी के साथ मिलते हैं।